हेलो फूडीज़, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे पास्ता, वो भी माइक्रोवेव ओवन में। ये बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत ही यम्मी होता है। पास्ता देखो आँख मेरी लड़ी है। गाइस ये तो पागल है, तो चलिए हम इसे बनाते हैं। हमने आधी कटोरी पास्ता ले लिया है। इसे हम माइक्रोवेव सेफ कप में डाल लेंगे। इसमें हम आधा कप पानी डाल लेंगे, ज़रा सा नमक डाल लेंगे और इसे हम 3 मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे। तो 3 मिनट हो गए। चलिए हम अपना पास्ता चेक कर लेते हैं। हमारा पास्ता भी उबल के बिल्कुल तैयार है। तो चलिए हम इसे पकाते हैं। अब हम इसमें पास्ता सॉस डाल लेंगे 1 चम्मच, मेयोनीज डाल लेंगे 1 चम्मच, उबला हुआ पास्ता डाल लेंगे और आप अपने मनपसंद वेजिटेबल्स डाल सकते हैं। मैंने स्वीट कॉर्न डाल लिया और आधा कटा हुआ प्याज डाल लिया है। अब हम इसे एक बार मिला लेंगे। अब हम इसमें मोज़रेला चीज़ डाल लेंगे। आपके पास जो भी चीज़ है आप वो डाल लीजिए। अब हम इसे 1 मिनट के लिए फिर से माइक्रोवेव करेंगे। एक मिनट हो गया, हम चेक कर लेते हैं। वाओ, देखिए गाइस, हमारा चीज़ी पास्ता तैयार है। अब हम इसमें थोड़ा स्प्रिंग अनियन डाल देंगे। हमारा चीज़ी पास्ता तैयार है। ये देखिए गाइस, कितना चीज़ी है, चीज़ी चीज़। तो चलिए गाइस, अब इसे खाते हैं और आपको बताएंगे कि कैसा बना है। वाओ गाइस, यम यम, बहुत ही अच्छा है गाइस। ये नॉर्मल पास्ता से तो 10 टाइम्स बेटर है गाइस, बहुत ही बढ़िया है। और गाइस आप लोगों को पता ही है कि मैं झूठ नहीं बोलता। आप इसे बेफिक्र होकर ट्राई करिए और इतनी जल्दी भी बन जाता है। तो गाइस ऐसे ही हम खाते रहेंगे और प्रभु की गुण गाते रहेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।